رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى سيد الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. معزز ناظرین و سامعین, میں آپ کو پیغام ٹی وی کے اس خاص پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. خاص میں نے اس لیے کہا, جیسے آپ پہلے بھی سنتے رہے ہیں, کہ اس پروگرام میں ہم نے ان اجل صحابہ کرام کا انتخاب کیا ہے اس پروگرام میں پیش کرنے کے لیے, کہ جن کی زندگی کے کسی نہ کسی واقعے کے حوالے سے قرآن مجید میں چند آیتیں اتری ہوں. یہ بہت بڑی فضیلت ہے, بہت بڑا مرتبہ ہے کہ جن کی زندگی کے واقعات کے حوالے سے قرآن میں آیتیں اترائیں, اور اس کے بعد جب وہ قرآن میں آ جاتی ہیں تو پھر قیامت تک کے لیے وہ رہنمائی کا باعث ہوتی ہیں, اور ان کا ذکر بھی آتا رہتا ہے جن کی وجہ سے وہ آیات نازل ہوئیں. تو وہ اللہ نے ان کو چنا اس لیے کہ ان کی زندگی کے واقعات سے پھر ساری دنیا کو بعد میں ہدایت, خاص ان معاملات میں رہنمائی اسے مل سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو چنا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان اجل صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں ان کی طرح اپنے آپ سے اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور انبیاء سے اور شہداء سے اور صالحین سے محبت کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے دلوں کو ان سب کی محبت سے منور کر دے, اور ہمیں توفیق دے کہ ہم ان لوگوں کے نقش قدم پہ چلیں اور اللہ تبارک و تعالی ہم سے راضی ہو جائے. آج جس صحابی کا ذکر ہم نے کرنا ہے, ان کا نام حضرت اشعث بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ ہے. حضرت اشعث بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ, یہ آپ کو بتا دوں کہ ان کا تعلق بنیادی طور پہ یمن سے تھا, اور یمن وہی علاقہ ہے جس کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, الایمان و یمان, کہ ایمان جو ہے وہ یمن سے ہے, یعنی وہاں کے لوگ جو ہیں ان کے دلوں میں سچا ایمان ہوتا ہے جو صحیح معنی میں اسلام لے آتے ہیں. یہ تو نہیں سارے کے سارے ہی بہت بڑے ہوں, لیکن اکثریت ان کی جو تھی وہ صحیح اسلام لانے والوں میں سے تھی. ان میں حضرت ابو ہریرہ بھی تھے اور بھی کئی لوگ ہیں. تو یہ جو اشعث بن قیس ہیں, یہ ایک بڑے ممتاز اور نمایاں شخصیت تھے یمن کی, اور اپنے قبیلے کے سردار تھے. ویسے آپ جانتے ہی ہیں کہ یمن جو ہے اس کی تاریخ کیا ہے. حضرت بلقیس کا تعلق وہیں سے, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے خصوصی جو پرندوں میں سے آپ کا کارندہ تھا ہدہد, اس کو یہیں بھیجا. اس نے آ کے حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو وہاں کے حالات بتائے. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام, انہوں نے پھر ایسا طریقہ اختیار کیا کہ وہاں جس کے بارے میں بتایا تھا ہدہد نے کہ وہاں ایک خاتون ملکہ ہے اور وہ اللہ نے سب کچھ اس کو دے رکھا ہے, لیکن اگر نہیں ہے تو اس کے پاس اصل دین نہیں ہے. تو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی سوچا کہ اللہ نے اس کو سب کچھ دے رکھا ہے, وہ ملکہ بھی ہے, اس کی وجہ سے دوسرے لوگ جو ہیں اگر وہ مسلمان ہو گئے تو دوسرے بھی ہو جائیں گے. تو اس لیے حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر خوبصورت طریقہ اختیار کیا, ہدہد کے ذریعے سے خبر جب ملی تو اس کے بعد انہوں نے اپنے
अहले दरबार से कहा कि कौन है जो उसका जो जिसके जिक्र कर रहा है कि ये उनका उसका जो है बड़ा ज़बरदस्त तख्त है मोतियों से जड़ा हुआ है, तो कौन है जो ला के देगा। तो मुख्तलिफ लोगों ने, किसी ने कहा मैं एक दिन में लाऊँगा, किसी ने कहा मैं इतनी अभी वो उसके आने से पहले ले आऊँगा। एक जो था उनका कारिंदा जिन्नों में से, और वो बड़ा पक्का इल्म किताब को जानता था, उसने कहा मैं पलक झपकते में ला देता। तो उसी को कहा गया, वो ले आया। और जब वो आ गया और उसके बाद बिल्किस आई, तो हज़रत सुलेमान ने उनसे पूछा कि यही है ये इस तख्त के बारे में बताओ, ये तुम्हारा है क्या? तो कहने लगी कान न हो, उसे तो नहीं पता था कि भाई मेरा तख्त आ सकता है, मैं तो आ चुकी हूँ, तो वो पीछे से मुझसे पहले कैसे पहुँच सकता है। तो उसने कहा कि हाँ शायद उसी तरह लगता है जैसे हो। फिर जब उसको पता चला कि वही है, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनको गुजारा एक ऐसे कमरे के अंदर जिसका फर्श जो था वो शीशों से इस तरह बना हुआ था, जैसे ऐसे लगता था कि जैसे पानी हो। तो उस खातून ने जब अपने कपड़े को ज़रा टखनों से ऊपर किया था कि पानी में न भीगे, तो फिर पता चला बाद में कि तो ये तो शीशा था। तो उसको पता चल गया कि मैं जिस बात को ज़रूरी नहीं है कि समझ लूँ कि यही है, वही वैसे ही हो। उनको अंदाज़ा हो गया कि ये सुलेमान अलैहिस्सलाम जो है ये अल्लाह के ख़ास बंदे हैं। और फिर उसके बाद वो इस ईमान भी कबूल कर लिया उन्होंने। उनकी वजह से वहाँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत वहाँ तक पहुँच गई, और फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का हिस्सा बन गई। और वहाँ बहुत जो यमन, उसको बड़ा फ़ायदा हुआ इससे। तो ये वहाँ के एक बनी कबीला है, बनी किंदा, उसके सरदार थे अशद बिन कैश। और आप देखिए तो जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और जो पसे मंज़र है इस इलाके का, उसके ऐन मुताबिक अशद बिन कैश जो है ना, ऐसे लगता है कि वाकई इसी पसे मंज़र से आई हुई शख्सियत है। कि वो जब सबसे पहला हमें उनका पता चलता है, तो पता ये चलता है कि यमन के लोगों ने जब ये सुना कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो रसूल जिसका सबको इंतज़ार है, यहूदियों को भी अपने ख्याल के मुताबिक और ईसाइयों को भी वगैरह वगैरह, जब उन्होंने सुना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हस्ती आ गए हैं और वो सादिक व अमीन कहलाते हैं और वो मदीना में हैं और उनकी बेइज्जती हो गई है, तो फिर हज़रत अशद बिन कैस जो है, हमें नज़र आता है कि वो अपनी कौम बनी किंदा का एक बड़ा सारा वफद, 80 लोग थे उसमें, वफद लेके चल पड़े कि अगर तशरीफ़ आवरी हो गई है, बेइज्जती हो गई है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएँ, तो फिर हम देर क्यों करें, हम क्यों पहुँचें क्यों नहीं। तो फौरी तौर पर वो वहाँ पहुँच गए, और जब पहुँच गए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि उनके जो लिबास था बड़ा ज़बरदस्त, कंघियाँ की हुई थीं, खुशबुएँ लगाई हुई थीं, और जो कपड़े पहने हुए थे तो उसमें गर्दन के पास पास रेशम लगा हुआ था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे सवाल किया, क्या तुमने इस्लाम कबूल नहीं किया? लोगों ने कहा, या रसूलुल्लाह, हम तो इस्लाम कबूल करके आए हैं पहले से ही, हम तो आपके हाथ पे बैत करने आए हैं और आपके साथ आपसे सीखने आए हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर ये रेशम कैसा है तुम्हारे घर? उनको अंदाज़ा हो गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में मर्दों के लिए रेशम की इजाज़त नहीं है। तो उन्होंने आपके सामने ये सुनते ही फौरन अपने जो है ना रेशम का हिस्सा वो फाड़ फाड़ के फेंकना शुरू कर दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर खुश हुए, और हज़रत अशास ने अर्ज़ की कि अल्लाह के रसूल, हम आकिलुल मुरार वाले हैं, उनकी औलाद से। आकिलुल मुरार कहते हैं ऐसे आदमी को कि जो सख्तियाँ झीलने का आदी हो। ये बात सुन के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाया और कहा कि इन लोगों ने वही बात की है जो हज़रत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब और रबिया बिन हारिस जो हैं वो कहते थे। वो जब सफ़रों में जाते थे तो उसके लिए तिजारत वगैरह के लिए, तो लोग पूछते थे, तो वो यही कहते थे कि लोग ये ना समझें, जब वो तारुफ करने के लिए पूछते थे कि आप कौन हैं, कहाँ से आए हैं, तो ये ना समझें कि ये कोई पैसे वाले लोग हैं और कमज़ोर हैं और लड़ नहीं सकते और जफाकशी की ज़िंदगी नहीं गुजार सकते, तो उनके दिल में लालच ना आए कि लूट मार करें। तो वो कहते थे, हम आकिलुल मुरार की औलाद हैं, हम एक ऐसी हस्ती की औलाद हैं जो जफाकशी जिस की आदि थी। तो हमारे बड़े जो थे वो थे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इन्होंने भी वही बात की है। और
जब उसने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बता के साथ ही ये कह दिया कि देखो मैं जो हूँ ना, तुम ये ना समझना कि मैं भी इसी तरह अपने आप को कहता हूँ। आकिलुल मुरार हमारे लोग ये कुछ कहते थे, लेकिन हमारे यहाँ वो हम नज़र इब्ने किनाना की औलाद है और हमारा नसब जो है वो माँ की तरफ से नहीं चलता, और हम अपने बाप को छोड़ के माँ के रिश्तेदारों के नाम से अपना नसब नहीं चलाते। ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको समझा दी। तो बैत से फारे होने के बाद यही हज़रत अशास बिन कैस अपनी जमात के पास गए और जाके कहा, देखिए इससे पता चलता है कि कितना ज़बरदस्त तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का असर हुआ था। जाके उनसे कहने लगे, देखो बनी कुंदा वालों, ख्याल रखना, याद रखना, आज के बाद अगर तुम में से किसी ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कहा कि वो आकिलुल मुरार की औलाद है, ताकि तुम अपने साथ उनका नसब मिला सको, तो जो भी ये कहेगा मैं उसको पूरी सज़ा दूंगा, 80 कोड़े लगाऊंगा, वही जो झूठे इल्ज़ाम लगाने की सज़ा है। तो उनको समझ में आ गई ये बात और ये लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहे काफ़ी अरसा और सीखते रहे। उसके बाद बहुत सारे मामलात सीखने के बाद फिर ये सारे लोग दोबारा यमन चले गए, इसलिए कि वो एक बड़ा वफद था और वहाँ उनके सब कुछ थे, आहल आयाल थे, सब कुछ था। तो नतीजा यही था कि वो यही समझते थे कि हम वहाँ चले जाते हैं। तो वहाँ जब गए तो अशस बिन कैस ने वहाँ जाके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की बातें अपने घर वालों को बताई और उनकी बीवी जो है ना उसको भी बताई सारी बातें, तो वो भी मुसलमान हो गई, बल्कि वो फिर दूसरों के साथ भी उनको भी इस्लाम सिखाने के लिए लगे रहे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है सीख गए थे, इसका उस इलाके को बहुत फ़ायदा हुआ। और जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का ज़माना आया और लोगों ने इस्लाम से दोबारा कुफ्र की तरफ इर्तिदाद का सिलसिला शुरू हुआ लोगों की तरफ से, तो बदनसीबी से अशस बिन कैस भी उन लोगों में थे। और ये एक ऐसा उनकी ज़िंदगी का ऐसा मामला था कि जिसके बारे में हमें भी देख के अफसोस और तकलीफ़ होती है, लेकिन उसमें भी हिकमतें थीं और उन हिकमतों से फिर जो कुछ सामने आया वो भी आज आपके सामने आ जाएगी बात। उन्होंने अबू बकर सिद्दीक़ के ज़माने में जब ये इर्तिदाद की बात हुई तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक बंदा उनकी तरफ भेज दिया, जाओ उसको गिरफ़्तार करके लाओ। उनका नाम था मुहाजिर इब्न अबी उमैया। तो जब अशस को मुहाजिर के सामने खड़ा किया गया, ज़ाहिर है ये बड़ी फ़ौज थी, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने भेजा था, इनके साथ दस्ता था और वहाँ उन लोगों को पता था कि ये एक बहुत बड़ी ताकत है और ये सारे अरब के अलावा ये तो दूर तक फैल चुका है इस्लामी सल्तनत का सिलसिला, और इनके पास बड़ी फ़ौज है और बहुत हमेशा हर लड़ाई में जीतते रहे हैं। तो इसलिए फिर उन्होंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस फ़ौज के साथ लड़ने की कोशिश के बजाय उन्होंने फिर यही किया कि मुहाजिर के सामने ले गए अशस को। तो अशस ने बड़ा बुरा भला कहा कि खुदा की दुश्मनी पे तुम उतर आए, ये क्या किया तुमने, और तुमने जो है ये जो कुछ किया है इसका इसके बाद तो मेरा इरादा यही था, मेरा दिल चाहता था कि अल्लाह ताला साबित करे कि तुम जो मुँह से कह रहे हो इस तरह की बातें, इर्तिदाद के हवाले से लोगों को बुला रहे हो, तो ये सारी झूठी साबित हों और तुम लोगों के लिए एक आने वालों के लिए इबरत बन जाओ, तो तुम्हें पता है मैं तुम्हें क्या करूँगा। तो इन्होंने कहा कि जी मैंने अपनी कौम को समझाया था और उनको बताया भी था और मेरी वजह से मेरी कौम वाले जो हैं वो इस तरफ आए, लेकिन यह है कि मैं अब तो जो ये है आपके सामने है, उन्होंने कहा मैं तुम्हें कत्ल करवा दूँगा, तुम्हारी सज़ा यही है। जब ये बात हुई और उनको पता चल गया कि भाई मुझे कत्ल करवा देंगे, तो फिर कहने लगे कि देखें आप अगर मेरे अंदर कोई भी अच्छी बात देखते हैं तो फिर आप उसी को सामने रख लें, मुहाजिर से कहा, और मुझे आप कत्ल ना करवाएं, इसलिए कि मैं अगर मुझे आपने छोड़ दिया तो उसके बाद आज के बाद पूरे यमन में मुझसे ज़्यादा इस्लाम का की पाबंदी करने वाला और कोई नहीं नज़र आएगा, आपको सबसे आगे हूँगा मैं, और इंशाअल्लाह और अज़ीज़ मैं जो हूँ वो बिल्कुल साबित कर दूंगा कि आपने अगर मुझे माफ़ कर दिया है तो ये अच्छा किया है आपने और इसके फ़ायदे होंगे।
उन्होंने कहा कि नहीं। फिर इनकी कौम के लोग आ गए, उन्होंने आके कहा महाजर से, हज़रत महाजर बिन नबी उमैया से, कि आप ऐसे करें कि अपना ख़ुद फ़ैसला करने की बजाय आप इनको हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की खिदमत में रवाना कर दें। उसकी एक वजह भी थी, और वजह यह थी कि जब पहली दफ़ा ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए थे और मदीना में रहे थे, तो इन्होंने इनकी निस्बत जो है वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक की बहन हज़रत उम्मे फरवा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से तय हो गई थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक भी इसलिए मान गए कि भी ये वहाँ से आया है, बहुत से लोगों को लेके आया है, इस्लाम सीखा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, और ये अच्छा आदमी है, तो उन्होंने सोचा कि चलें मैं अपनी बहन का रिश्ता इससे कर देता हूँ, तो वो भी जाएंगी तो वहाँ वो औरतों को समझाएंगी और दीन सिखाएंगी, तो उन्होंने भी हाँ कर दी थी। लेकिन जब ये इनका पता चला कि इर्तदाद है, तो फिर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये जो है वो नहीं है, उसको फौरी तौर पर यह बात मानी। तो हज़रत अशअस ने जाके फिर उनसे बात की और कहा कि जनाब आप अगर मुझे वो करते हैं, माफ़ कर देते हैं, तो इंशाल्लाह आपको फिर हमेशा ये जहन में आपको आपके सामने ये बात साबित हुआ करेगी कि आपने ये काम अच्छा किया, और मैं जो हूँ वो इस तरह से इस्लाम की पाबंदी करूँगा और सारी कौम से करवाऊँगा कि इंशाल्लाह हम इस्लाम के लिए तकवियत का बायस होंगे, और जो हमसे कोताही सरजद हुई है इसका इजाला करेंगे हम हर सूरत। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने ये सारी बात आई, उन्होंने फिर फौरी तौर पे इसको सज़ा नहीं थी, और देखा कि देखते हैं कि अगर ये वाकई सही माना में तौबा कर चुके हैं तो उसके बाद इनकी ज़िंदगी से अंदाज़ा हो जाएगा कि ये कैसी तौबा इनकी साबित हुई है। फिर हमें पता नहीं चलता कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इनसे कोई काम लिया हो, लेकिन ये पता चलता है कि वहाँ रहते हुए इनकी जो सूरत थी ये दीन के साथ वाबस्तगी की, वो इतनी वाज़ह हो गई थी कि जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खलीफ़ा बने तो उन्होंने इनकी ज़िंदगी को देखते हुए, और इनकी चूँकि ये एक बहुत बड़े सरदार थे और दुनियादारी में भी बड़े माहिर थे और दाना थे और अक्लमंद थे, और इस्लाम से वाबस्तगी भी इनकी इतनी पक्की हो गई थी कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फिर इनसे इनकी तरफ तवज्जो फरमाई। और जब हज़रत साद इब्ने अबी वक्कास को, वो जो ईरान के करीब लड़ रहे थे और ईरानी जो हैं वो बड़े सख्त थे और बड़ी तादाद थी उनकी, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जब अंदाज़ा हुआ कि हज़रत साद को ज़रूरत है कि उनकी मदद की जाए, तो उन्होंने फिर अशअस बिन कैस को चुना और कहा कि तुम ऐसे करो कि तुम अपने यमन के ही लोगों को भर्ती करके और एक लश्कर तैयार करो, हज़रत साद की उसके लिए मदद के लिए चले जाओ। चुनाचे न सिर्फ ये कि ये गए, बल्कि इन्होंने वहाँ फिर साबित कर दिया कि ये इनकी तौबा बहुत सही तौबा थी, और इन्होंने फिर वहाँ बहुत बड़ा रोल अदा किया रोमन फ़ौज को शिकस्त देने में जिनसे लड़ रहे थे हज़रत साद, और वहाँ हज़रत खालिद इब्ने वलीद भी थे, और हज़रत खालिद इब्ने वलीद ने जब इनकी जानिसारी देखी और देखा कि इन्होंने किस तरह से लड़ के पांसा बदला है, पांसा पलटा है, और किस तरह से इन्होंने रोमनों के जो है को के छक्के छुड़ाए हैं, और किस तरह उनको शिकस्त उनकी शिकस्त का सबब बने हैं, तो हज़रत खालिद इब्ने वलीद ने फिर इनको बहुत बड़ा इनाम दिया। इतना ज़्यादा इनाम दिया कि उसकी ख़बर सुन के इनको ये इनाम मिला है, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फिर सोचा कि भाई ये इतने पैसे दिए हैं खालिद ने, पता नहीं कहाँ से लाए हैं वो, तो वो फिर हज़रत खालिद बिन वलीद को उन्होंने फिर माजूल किया, माजूल करके उनको कहा कि भाई आप मेरे पास आएँ, और जब माजूल किया तो खालिद बिन वलीद तो बड़े फाते थे और उनकी फ़ौज उनसे बहुत प्यार करती थी, और उन्हें पता था कि इनकी जो सिपा सालार होने की सलाहियत है और इनकी जो जंगी महारत है और चालें हैं उसकी वजह से हमेशा हमें फ़तह मिली है, तो उन्हें बड़ी तकलीफ़ हुई। उन्होंने कहा कि हज़रत खालिद आप हमें इजाज़त दें तो हम यहाँ से अपने लोग लेके जाएंगे और अपने और कबीले वालों को बुला लेंगे, और हम मदीना में हज़रत उमर के दरवाज़े पे जाके उनके दरवाज़े से इर्द गिर्द की सारी ज़मीन को भर देंगे। तो ये मकसूद क्या था उनका कि हम वहाँ जाएं, और बाज़ लोगों ने ये कहा भी सही कि हम हज़रत उमर की बजाय ये इतने बड़े फाते हैं हज़रत खालिद बिन वलीद को वो बनाना चाहिए, खलीफा बनाना चाहिए, जिनकी वजह से इतने सारे इलाके फतह हुए।
तो खालिद बिन वलीद ने जब ये बात सुनी तो वह तो अल्लाह के रसूल के तरबियत याफ्ता थे, उन्होंने बड़ी क्लियर वाज़े अंदाज में कह दिया कि नहीं मेरे भाई, ऐसा नहीं होगा। खालिद बिन वलीद की तलवार, उसकी जंगी महारत की ज़रूरत है इस्लाम को, लेकिन खालिद को भी और सारे आलम इस्लाम को हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की दानाई, उनकी हिकमत, उनका जो तरीक़ेकार है हुकूमत को चलाने का, और जिस तरह से वो जंगें करवाते हैं और जिस तरह से हमारी रहनुमाई करते हैं, सारे आलम इस्लाम को उनकी ज़रूरत है। तो ऐसा हरगिज़ नहीं होगा कतई तौर पर, और यही होगा कि हम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जो हुक्म होगा, चाहे मेरी माजूरी का हुक्म है, हम उसको उस पर वो करेंगे, लबैक कहेंगे और उसको मानेंगे। और इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास हाज़िरी भी देंगे, और अल्लाह करेगा कि उसके बड़े फ़ायदे होंगे। तो ये सारी बातें जो हैं, इससे साबित होता है कि हज़रत खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तरबियत कैसे हुई थी। उन्होंने इस तरह का कोई चांस नहीं लिया, वरना वो कर सकते थे कि जी भाई ठीक है, ये सारे लोग चले जाएं और मेरी तरफ़ से वहाँ जाके नारे वारे बुलंद करें और हज़रत उमर को कहें कि जी हम आपकी बजाय खालिद को बनाना चाहते हैं। वो मान तो नहीं जाएंगे, लेकिन कम से कम फिर खालिद के लिए कोई बार्गेनिंग हो सकेगी वगैरह। लेकिन उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की, उन्होंने कहा कि नहीं, हम इताअत करेंगे अमीरुल मोमिनीन की, और इसी तरह से होगा कि जैसे हज़रत अमीरुल मोमिनीन हमें हुक्म देंगे हम वही करेंगे। इसका नतीजा ये निकला कि जब हज़रत खालिद बिन वलीद तशरीफ़ ले गए और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास पहुँचे, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उनसे कहा कि खालिद, मुझे आपसे बहुत मोहब्बत है और मैं आपकी बड़ी कदर करता हूँ, लेकिन ये एक वो है, तुमने इतने पैसे आपने दिए हैं उसको, तो ये इतनी बड़ी रकम आपने कहाँ से दी है। तो हज़रत खालिद ने कहा कि जनाब, वो मेरे अपने पैसे थे और मैं उसी में से मैंने इनको दिया है। मुझे पता है कि मैं अगर बैतुल माल के या गनीमत के पैसे के माल में से निकाल के इनको देता तो ये दुरुस्त नहीं है, तो मैंने ऐसा नहीं किया, और इसीलिए आप मेरे जो है ना, उन्होंने कहा कि कितनी है तुम्हारी, उन्होंने जो हिसाब बताया तो कहा कि जी 60,000 दिरहम जो है ना वो मेरी वो है वर्थ है, तो इससे ज़्यादा अगर हों तो ले लें। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तो चूँकि वो नज़र रखते थे और वो एहतसाब में बहुत सख्त थे, और वो ये चाहते थे कि हर किसी का एहतसाब ज़रूर होता रहे, ताकि लोगों को बाद के दूसरे बाद में आने वालों को भी, मुसलमानों को ये पता हो कि जनाब एहतसाब होता है, और एहतसाब होगा तो हमें हमारी कोई चीज़ जो है वो छुपी नहीं रहेगी, और अगर कोई गलती हुई है माल गनीमत के हवाले से या बैतुल माल के हवाले से तो वो हम पकड़े जाएँगे, इसलिए वो कभी इस तरह की सूरत नहीं आएगी। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फिर यही किया कि उनसे कहा कि भाई ठीक है खालिद, और वो माल गिनवाया तो उसमें 20,000 जायद थे, हज़रत उमर ने वो माल ले लिया। लेकिन बाद रिवायात तारीख़ी में ये वजाहत आती है कि बाद में हज़रत उमर ने इसका एवज़ भी दे दिया, उन्हें जब पता चल गया कि खालिद ने वाकई अपने हिसाब किताब में गलती की होगी इसने, कि इसकी वर्थ ज़्यादा है, लेकिन इसने बैतुल माल से कोई एक धेला भी नहीं लिया। जब ये बात तसली हो गई तो फिर उनको उनके साथ उन्होंने बहुत अच्छा सलूक किया और उसके साथ मोहब्बत का इजहार भी किया खालिद से। और हज़रत खालिद बिन वलीद की जो पॉपुलैरिटी तो वो तो यहाँ तक थी कि जब खालिद बिन वलीद वहीं मदीना में ठहर गए हज़रत उमर के पास और वहीं उनका इंतकाल हुआ, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को पता चला कि इनकी मकाम, इनकी इज़्ज़त कितनी है मुसलमानों में। वो अपने ही घर गए तो फिर हज़रत हफ्सा को देखा कि वो भी रो रही थी कि खालिद फौत हो गए, तो इतनी मोहब्बत थी। तो इस तरह से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अपना वो फ़ैसला जो है वो ठीक लगा कि मैंने इसको कोई सज़ा देने की बजाय जो पैसे ज़्यादा थे वो ले लिए। चल वो भी पता चल गया कि वो पैसे जो है वो उन्होंने किसी माल गनीमत से या बैतुल माल के उसमें से नहीं लिए थे, तो उसके बाद उन्होंने वाकईतन फिर यही किया कि हज़रत खालिद बिन वलीद को पैसे जो है जो कम हुए थे वो दोबारा भी दे दिए। और ये भी ज़रूर हुआ कि फिर हज़रत खालिद बिन वलीद की इज़्ज़त जो है हज़रत उमर के दिल में भी बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ गई, और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हमेशा हमेशा यही करते रहे कि वो हज़रत खालिद की तारीफ़ फरमाते थे। और इससे मुसलमानों को यही सबक मिलता था, पैगाम मिलता था कि जो खुलूस दिल से
दीन की खिदमत करे, दीन के लिए लड़े, अपनी जान की परवाह न करे, इस्लाम की फतूहत करे, तो उसका मकाम बहुत बड़ा है। और खलीफा अमीरुल मोमिनीन जो हैं वो भी उसके मकाम का ख्याल करने वाले। तो आप ये भी देखिए कि एक छोटी सी बात मैं और आपको बता देता हूँ, और वो ये है कि जब हज़रत अशरफ बिन कैस जनाब साद के गए और हज़रत खालिद बिन वलीद थे असल उस इलाके में सारा वो जो सालारी थी सालार थे, तो वो उनके पास गए, तो फिर इन्होंने इनको हज़रत खालिद बिन वलीद ने वो उनसे बातचीत हो रही थी फारस वालों से, तो फारस वाले जो हैं वो तो ये बड़े अकड़े हुए थे, वो समझते थे कि ये क्या हैं, बद्दू हैं, और इनको तो कोई इनके पास ना माल है ना इनके पास ताकत है, ये पता नहीं कैसे हमारे इलाके में आ चुके हैं और ये हमारे इलाके में आके और यहाँ ये फसाद मचाना चाहते हैं। तो वो जो आ जा रहे थे कासिद, तो उनमें फिर जो गए हज़रत उसमें नुमान बिन मुकर्रन भी थे और लोग भी थे, आशिस बिन कैश भी थे, तो हज़रत नुमान बिन मुकर्रन ने कहा कि भाई अगर आप इजाज़त दें तो मैं बात करता हूँ। उन्होंने बात की तो उन्होंने बताया सारा कि देखिए हमारे यहाँ बड़ी कोताहियाँ थीं, ख़राब हालत थी, हम बहुत वो थे, कमज़ोर थे, माशी तौर पे कमज़ोर थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद बरकात क्या मिली हमें, और ये भी कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया है कि जो इस्लाम अरबों के अंदर जो इस्लाम के साथ मुखालफत करे और उसके फैलने की राह में रुकावट हो तो उससे जंग की जाए, तो हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने की वजह से अरबों के साथ ही जंग की है। और यहाँ भी हम आए हैं तो इसीलिए आए थे कि यहाँ जो अरब हैं जिनको आपने हमारी तरफ हमारे इलाकों में मुकर्रर कर रखा है उन्हीं से हम जंग करेंगे, उसके बाद आप अपनी फौजें इतनी बड़ी लेके आ गए। तो कहा कि अब ठीक है अगर आ गए हैं तो फिर हमारे पास आपके लिए एक ही तरीका है, और वो ये है कि आप या तो इस्लाम कबूल कर लें और आपकी हुकूमत आपके साथ रहेगी, हम कुरान दे देंगे आपको, छोड़ जाएंगे और उसी पर अमल करें, उसी के मुताबिक हुकूमत चलाएँ, और अगर आप ये नहीं करते तो फिर दूसरा तरीका ये है कि आप रसवाई का तरीका इख्तियार हासिल करें, जलील होके आएँ और जजिया दें, और अगर आपने जजिया भी ना दिया तो फिर मेरे हमारे और आपके दरमियान ये तलवार है, इसी से फैसला होगा। वो तो अकड़ा हुआ था तो उसने बहुत सख्त सुस्त कहा हज़रत नुमान को और कहा कि तुम बड़े बदनसीब लोग हो और ये और वो, लालच भी दी कि अगर तुम वापस चले जाओ तो फिर हम तुम्हें कुछ पैसे वैसे भी दे देंगे, हम तुम्हें कपड़े भी देंगे, हम कोई ऐसा बंदा तुम पे अपना जैसे अरबों में हम करते हैं कोई सरदार बना देंगे जो नरम होगा, और अगर तुम नहीं जाओगे तो फिर ठीक है, फिर या तुम रहोगे या मैं रहूँगा। तो हज़रत नुमान ने कहा और सबने कहा कि ठीक है अब यही होगा, तलवार ही फैसला करेगी। फिर ये सिलसिला चलता रहा और आखिरकार जब ना माना वो ईरानी मजूसी और उसने कहा कि मैं तो इतनी बड़ी फ़ौज लेके आया हूँ तुम्हारे, मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा सारी और मैं तो वहाँ तक पहुँच जाऊँगा जहाँ अमीरुल मोमिनीन तुम्हारे बैठे हुए। तो जब उसने ये कहा तो फिर जंग शुरू हो गई, और जंग शुरू हुई तो उसमें हज़रत अशरफ बिन कैस ने भी एक बहुत बड़ा रोल अदा किया। वो गए अपने कबीले वालों के पास, बनू किंदा के पास, और उनको कहा किंदा वालों मैं क्या सुन रहा हूँ, कोई लह तो लाल कर रहे हो क्या? उन्होंने कहा नहीं। उन्होंने कहा आओ फिर। तो फिर ये ले के गए और इन्होंने जाके जो हमला किया, इस तरह का हमला किया इन्होंने ईरानी अफवाज पे कि ईरानियों को के छक्के छुड़ा दिए, और वो जो पक्के समझते थे कि हमें फतह ही फतह मिलनी है, तो वो मुसलमानों के जिहाद बाकी भी जो सिपाह थी उसका भी बहुत बड़ा हिस्सा था, और ही उसमें हज़रत अशरफ बिन कैस के कबीले का बड़ा हिस्सा था, ये जो लोग हैं इन्होंने जाके फिर इस अंदाज से जंग की कि फिर ईरानियों को भागना पड़ा, शिकस्त खा के भागे। बहुत बड़ी फ़ौज लेके आए थे, वो समझते थे कि इससे तो हम सारे अरब को तमाम उसको इनकी सारी सल्तनत को ख़त्म कर देंगे, लेकिन वो फिर शिकस्त उन्हें खानी पड़ी और भागना पड़ा, और भाग के वो जब गए तो फिर इनके लिए रास्ता खुल गया, और नतीजा ये हुआ कि मुसलमानों ने जनाब वो किया कि उन्होंने फिर वो सारे उस इलाके पर न सिर्फ ये कब्ज़ा कर लिया बल्कि वहाँ इस्लाम फैल गया, और वो शिकस्त खा के दफा हो गए, और ख़ुद ईरान के अंदर सच्चे दिल से इस्लाम कबूल करने वालों की बहुत बड़ी तादाद सामने आ गई, और फिर इन्होंने अपना रोल अदा किया हमेशा, और ये बहुत अरसा रहा ता के फिर इनकलाब आया। इनकलाब कैसे आया ये बात की बातें, उसमें कुछ साजिशें थीं, उसमें यहूद शामिल थे, उसमें कुछ मजूसी शामिल थे, और वो मजूसी जो हैं वो यही चाहते थे कि पुरानी जो उनकी कौमी अजमत है उसी के वो गुन गाएँ, और ये मुसलमानों से, और उस वक्त तक मुसलमानों में भी कमज़ोरियाँ पैदा हो गई थी,
उनके अंदर वो दीन के साथ वाबस्तगी का पहला तरीका नहीं था, इसलिए फिर इनको ये मुसीबतें सहनी पड़ी और वहाँ इस तरह के हालात पैदा हुए ईरान में। तो ये बात की बातें हैं, लेकिन ये है कि उस वक्त ये सफाई हो गई और इस्लाम फैल गया और सारे इस इलाके में, बल्कि उसके बाद इनकी कोशिशों से, इनके जिहाद से इस्लाम जो है वो वस्त एशिया में आ गया। आज़रबैजान भी फतह हो गया, उसमें ईरानी जो मुजाहिदीन वो भी शामिल थे, और आज़रबैजान तक, ये देखिए ये वस्त एशिया तक की जो बड़ी बड़ी रियासतें हैं इन तक जो है वो फैल गया। और फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब देखा यही, तो फिर वो भी खुश हुए। और जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का आखिरी वक्त आया और उनके बाद हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान ने चार्ज संभाला, तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसी अशअस बिन कैस को, इनकी जो खिदमात थी और इनकी जो बहादुरी थी और उन्होंने जो कुछ किया था वहाँ, इसकी वजह से इनको अज़रबैजान का गवर्नर बना दिया। और अशअस बिन कैस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे वफ़ादार निकले कि उन्होंने हज़रत उस्मान के अहकाम की पाबंदी की, और जब हज़रत उस्मान का इंतकाल हो गया, आपको शहीद कर दिया गया, हज़रत अली आए तो उन्होंने हज़रत अली का साथ दिया। खूबसूरत बात थी, उन्होंने फिर वो नहीं किया जो हज़रत मुआविया ने किया था, बल्कि हज़रत मुआविया को हज़रत अली से सुलह करने के लिए कहते रहे, ये उन लोगों में से थे और ये चाहते थे कि यह सुलह हो जाए, और ये एक बड़ा मुस्बत कदम था। और इन्होंने फिर हज़रत अली का मुकम्मल साथ दिया, और ख़ास तौर पर हज़रत अली ने जब खवारिज के ख़िलाफ़ कार्रवाई की, इसलिए कि खारिज जो थे वो तो मुसलमानों की औरतें उठा के जाके उनको बेच देते थे, तो उनके हवाले से हज़रत अशद बिन कैस ने हज़रत अली का साथ दिया खवारिज के ख़िलाफ़ जंग में, और पूरी दिल से साथ दिया, और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ ये हमेशा वफ़ादार रहे। और इन्होंने ये नहीं देखा कि भाई हज़रत मुआविया जो हैं वो उनकी भी बड़ी वो है, बहुत बड़ी सल्तनत है वगैरह वगैरह, तो उन्होंने सीधा कहा कि नहीं, हज़रत मुआविया के साथ मैं नहीं दे सकता, हक़ पे हज़रत अली है, मैं इन्हीं के साथ हूँ, और आखिर तक रहे। अल्लाह तबारक व तआला ने उनको इज़्ज़त दी, हज़रत अली उनसे खुश रहे। हज़रत अली के इंतकाल के थोड़े दिनों के बाद इनका भी इंतकाल हो गया, तो हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने इनका जनाजा पढ़ाया और हमेशा इनकी तारीफ़ की, और मुसलमानों में भी इनकी इज़्ज़त रही। और यकीनन अल्लाह तबारक व तआला को न सिर्फ ये कि इनकी तौबा जो है अल्लाह ने कबूल फरमाई, उसके बाद इनको एक बहुत बड़ा मकाम दिया, उसके बाद ईमान से इनकी वाबस्तगी शदीद हो गई, और अल्लाह तबारक व तआला ने इनको इनाम दिया कि इन्होंने हमेशा सही फ़ैसले किए थे सियासी तौर पे भी, और हज़रत उस्मान का भी साथ दिया, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने का भी साथ दिया, और किसी तरह की जो थी कौमी अजमत और फलां और ये और वो वगैरह वगैरह, इस तरह के किसी नारे ने इनको अट्रैक्ट ना किया, किसी नारे ने इनके दिल में कोई जगह ना बनाई। अल्लाह तबारक व तआला ने इनको इज़्ज़त भी दी, और अल्लाह ने इनकी फजीलत जो है वो भी लोगों के सामने साबित कर दी। अल्लाह तबारक व तआला हमें, हम भी गुनाहगार लोग हैं, हमसे भी गुनाह हो सकते हैं, अल्लाह तबारक व तआला हमें सच्चे दिल से तौबा करने की तौफीक अता फरमाए, और तौबा के बाद इसी तरह की इस्तिकामत दे जैसे अशद बिन कैस को अल्लाह ने अता की थी, कि हमेशा उन्होंने सही फ़ैसला किया और जान कुर्बान करने के लिए इस्लाम के लिए हमेशा आगे आगे रहे। अल्लाह तबारक व तआला हमें अल्लाह अपने आप अपनी और अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से सरफराज फरमा दे। अल्लाह तबारक व तआला हमें इन लोगों के अच्छे जो काम हैं उनकी पैरवी की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह तबारक व तआला इन्होंने इनके लिए जो उतरी थी कुरान में आयात, उसके हवाले से जो कुछ आया है सामने, तो ये इनकी तौबा की सदाकत भी उसमें शामिल है, और इसके अलावा भी बात जो थी वो जो जो भी आई है, तो वही अल्लाह तबारक व तआला हमें भी उस दानाई से फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह तबारक व तआला इनके नक्श कदम पे चलाए, और हमें भी दुनिया और आखरत की अजमतें और फजीलतें अता फरमाए। वाखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوماً